बोलो सियावर रामचंद्र जी की जय, पवन सुत हनुमान जी की जय। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। बालकांड। बिनु सतसंग विवेक न होई, राम कृपा बिनु सुलभ न सोई। सतसंगत मुद मंगल मूला, सोई फल सिद्धि सब साधन फूला। सत्संग के बिना विवेक नहीं होता, और श्री राम जी के कृपा के बिना वह सत्संग सहज में मिलता नहीं। सत्संगति आनंद और कल्याण की जड़ है। सत्संग की सिद्धि ही फल है, और सब साधन तो फूल है। यानी जो सत्य का और अच्छी संगत रखता है, उसकी प्राप्ति ही सत्संग ही फल होती है, और साधन तो बाकी फूल होते हैं। तो राम जी की कृपा बिना सत्संग के नहीं मिल सकती। सट सुधरहि सतसंगति पाई, पारस परस कुगात सुहाई। विधि बस सुजन कुसंगत परहि, फनि मनि समनिज गुण अनुसरहि। दुष्ट भी सतसंगति पाकर सुधर जाते हैं, और जैसे पारस के स्पर्श से लोहा सुहावना हो जाता है, किंतु देव योग से यदि कभी सज्जन कुसंगति में पड़ जाते हैं, तो वे वहां भी सांप की मणि के समान अपने गुणों का ही अनुसरण करते हैं। विधि हरि हर कभी को विद मानी, कहत साधु महिमा सकुचानी। सो मोसन कही जात न कैसे, साक बनिक मनि गुण गन जैसे। ब्रह्मा विष्णु शिव कवि और पंडितों की वाणी भी संत महिमा का वर्णन करने में सकुचाती है। वह मुझ में किस प्रकार नहीं कही जाती, जैसे साग तरकारी बेचने वाले से मणियों के गुण समूह नहीं कहे जा सकते। बंदउ संत समान चित, हित अनहित नहीं कोई। अंजलि गत शुभ सुमन जिमी, सम सुगंध कर दोई। मैं संतों को प्रणाम करती हूँ, जिनके चित्त में समता है, जिनका न कोई मित्र है न शत्रु है। जैसे अंजलि में रखे हुए सुंदर फूल दोनों ही हाथों को समान सुगंधित करते हैं, वैसे ही संत शत्रु मित्र दोनों को समान रूप से कल्याण करते हैं। संत सरल चित जगत हित, जानी सुभाउ सनेहु। बाल विनय सुनि करी कृपा, राम चरण रति देव सियावर। रामचंद्र पति जय शरणम, शंकर हरि ओम जय जय सिया राम। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रहु सु दशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल बिरद संभारी, हरऊ नाथ मम संकट भारी। संत सरल हृदय और जगत के हितकारी होते हैं। उनके ऐसे स्वभाव और स्नेह को जानकर मैं विनय करती हूँ। मेरी इस बाल विनय को सुनकर कृपा करके श्री राम जी के चरणों में मुझे प्रीति दें। बहुरी बंदी खलगन सती भाई, जे बिनु काज दाही नहीं बाए। पर हित हानि लाभ जिन के रे, उजने हर्ष विषाद बसे रे। अब मैं सच्चे भाव से दुष्टों को प्रणाम करती हूँ, जो बिना ही प्रयोजन अपना हित करने वाले के भी प्रतिकूल आचरण करते हैं। दूसरों के हित की हानि ही जिनकी दृष्टि में लाभ है, जिनको दूसरों के उजड़ने में ही हर्ष और बसने में विषाद होता है। हरिहर जस राकेश राहु से, पर अकाज बट सहस बाहु से। जे पर दोष लखई सहसाखी, पर हित कृत जिनके मन माखी। जो हरि और हर के यश रूपी पूर्णिमा के चंद्रमा के लिए राहु के समान है, अर्थात जहाँ कहीं भगवान विष्णु या शंकर जी के यश का वर्णन होता है, उसी में वे बाधा देते हैं। और दूसरों की बुराई करने में सहस बाहु के समान वीर हैं, जो दूसरों के दोषों को हजार आंखों से देखते हैं, और दूसरों के हित रूपी घी के लिए जिनका मन मक्खी के समान है, अर्थात जिस प्रकार मक्खी घी में गिरकर उसी को ही खराब कर देती है और स्वयं भी मर जाती है, उसी प्रकार दुष्ट लोग दूसरों के बने बनाए काम को अपनी हानि करके भी बिगाड़ देते हैं।
तेज कृसान रोष महिषेषा अग अवगुण घन घनि घनेसा उदय केत समहित सब ही के कुंभकर्ण सब समय सोवतनी के। जो तेज दूसरों को जलाने वाला ताप में अग्नि और क्रोध में यमराज के समान है, पाप और अवगुण रूपी धन में कुबेर के समान धनी है, जिनकी बढ़ती सभी के हित का नाश करने के लिए केतु पुच्छल तारे के समान है, और जिनके कुंभकर्ण की तरह सोते रहने में ही भलाई है। पर अकाजु लगी तनु परिहरहि जिमि हिम उपल कृषि दलि गरहि बंदउ खल जस शेष सरोषा सहस बदन पर नहीं पर दोषा। जैसे ओले खेती का नाश करके आप भी गल जाते हैं, वैसे ही दूसरों का काम बिगाड़ने के लिए अपना शरीर तक छोड़ देते हैं। मैं दुष्टों को शेष जी के समान समझकर प्रणाम करती हूँ, जो पराये दोषों का हजार मुखों से बड़े रोष के साथ वर्णन करते हैं। पुनिपनवउ पृथुराज समाना पर अग सुनहि सहस दस काना बहुरी सक्र सम बिनवउ तेहि संतत सुरानिक हित जेहि। पुण्य उनको राजा पृथु, जिन्होंने भगवान का यश सुनने के लिए 10,000 कान मांगे थे, के समान जानकर मैं प्रणाम करती हूँ, जो 10,000 कानों से दूसरों के पापों को सुनते हैं, फिर इंद्र के समान मानकर उनकी विनय करती हूँ, जिनको मदिरा नीकी और हितकारी मालूम देती है। इंद्र के लिए भी सुरानिक अर्थात देवताओं की सेना हितकारी है। बचन वज्र जिहि सदा पियारा सहस नयन पर दोष निहारा, यानी जिनको कठोर वचन रूपी वज्र सदा प्यारा लगता है और जो 1000 आंखों से दूसरों के दोषों को देखते हैं। उदासीन अरिमति हित सुनत जरहि खल रीति जानी पानी जुग जोरी जन बिनती करई सप्रीति। सियावर रामचंद्र पति जय शरणम शंकर हरिओम जय जय सिया राम। दुष्टों की ये रीति है कि वे सदा उदासीन, शत्रु अथवा मित्र किसी का भी हित सुनकर जलते हैं। यह जानकर दोनों हाथ जोड़कर यह जन प्रेम पूर्वक उनसे विनय करती है। मैं अपनी दिसि किने निहोरा तिने निज और न लाभ भोरा बायस पलियई अति अनुरागा होई निरामिषि कबों की कागा। मैंने अपनी ओर से विनती की है, परंतु वे अपनी ओर से कभी नहीं चूकेंगे। कौओं को बड़े प्रेम से पालिए, परंतु वे क्या कभी मांस को त्यागी हो सकेंगे। बंदउ संत असज्जन चरना दुख प्रद उभय बीच कछु बरना बिछुरत एक प्राण हरि लेहि मिलत एक दुख दारुन देहि। अब मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करती हूँ, दोनों ही दुख देने वाले हैं, परंतु इनमें कुछ अंतर कहा गया है। वह अंतर यह है कि एक संत तो बिछड़ते समय प्राण हर लेते हैं और दूसरे असंत मिलते हैं तब दारुण दुख देते हैं। अर्थात संतों का बिछड़ना मरने के समान दुखदाई होता है और असंत लोगों का मिलना दुखदाई होता है। उपजई एक संग जग माही जलज जोक जिमि गुण बल बिल गाही सुधा सुरा सम साधु असाधु जनक एक जग जलधि अगाधु। दोनों संत असंत जगत में एक साथ पैदा होते हैं। एक साथ पैदा होने वाले कमल और जोंक की तरह उनके गुण अलग अलग होते हैं। कमल दर्शन और स्पर्श से सुख देता है, किंतु जोंक शरीर का स्पर्श पाते ही रक्त चूसने लगती है। साधु अमृत के समान मृत्यु रूपी संसार से उबारने वाला होता है और असाधु मदिरा के समान मोह, प्रमाद और जड़ता उत्पन्न करने वाला है। दोनों को उत्पन्न करने वाले जगत रूपी अगाध समुद्र एक ही हैं। शास्त्रों में समुद्र मंथन से ही अमृत और मदिरा दोनों की उत्पत्ति बताई गई है। भल निज निज कर तूती लहत सुजस अपलोक विभूति सुधा सुधा कर सुर सरिजा साधु गरल अनल कलि मन सरि व्याधु।
गुण अवगुण जानत सब कोई, जो जही भाव नीक तई सोई। भले और बुरे अपनी अपनी करनी के अनुसार सुंदर यश और अपयश की संपत्ति पाते हैं। अमृत, चंद्रमा, गंगा जी और साधु एवं विष, अग्नि, कलयुग के पापों की नदी अर्थात कर्मनाशा और हिंसा करने वाला व्याग, इनके गुण अवगुण सब कोई जानते हैं, किंतु जिसे जो भाता है उसे वही अच्छा लगता है। भलु भलाई पेल ही लई, निचाई नीचू, सुधा सराही अमृताम, गरल सराही मीचू। भला भलाई ही ग्रहण करता है और नीच नीचता को ही ग्रहण किए रहता है। अमृत की सराहना अमर करने में ही होती है और विष की मारने में। बोलो सियावर रामचंद्र जी की जय। खल अग अगुन साधु गुण गाहा, उभय उपार अपार उदधि अवगाहा। तेहि ते कछु गुण दोष बखाने, संग्रह त्याग न बिनु पहिचाने। दुष्टों के पापों और अवगुणों की और साधुओं के गुणों की कथाएं दोनों ही अपार और अथाह समुद्र है। इसी से कुछ गुण हैं और दोषों का वर्णन किया गया है, क्योंकि बिना पहचाने उनका ग्रहण या त्याग नहीं हो सकता। भले उपोच सब विधि उपजाए, गनि गुण दोष भेद बिलगाए। कहीं भेद इतिहास पुराना, विधि प्रपंच गुण अवगुण साना। भले बुरे सभी ब्रह्मा के पैदा किए हुए हैं, पर गुण और दोषों को विचार कर वेदों ने उनको अलग अलग कर दिया है। वेद, इतिहास और पुराण कहते हैं कि ब्रह्मा की ये सृष्टि गुण अवगुणों से सनी हुई है। दुख सुख पाप पुण्य दिन राति, साधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देव ऊंच अरु नीचू, अमेय सुजीवनु माहरु मीचू। माया ब्रह्म जीव जगदीसा, लछि अलछि रंक अवनीसा। काशी मृग सुर सरि क्रम नासा, मरु मारव मही देव गवासा। सरग नरक अनुराग बिरागा, निगमागम गुण दोष विभागा। सुख दुख पाप पुण्य दिन रात, साधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देवता ऊंच नीच, अमृत विष, सुजीवन मृत्यु। ब्रह्मा माया, जीव ईश्वर, संपत्ति दरिद्रता। रंक राजा, काशी मगध, गंगा कर्मनाशा, मारवाड़ मालवा, ब्राह्मण कसाई, स्वर्ग नरक, अनुराग वैराग्य। सभी पदार्थ ब्रह्मा की सृष्टि में ही है। वेद शास्त्रों ने उनके गुण दोषों का विभाग कर दिया है। जड़ चेतन गुण दोषमय, बिसव कीन करतार। संत हंस गुण गई पय, परिहरि बारी विकार। सियावर रामचंद्र पति जय शरणम, शंकर हरि ओम जय जय सिया राम। विधाता ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोष में रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। अस विवेक जब देई विधाता, तब तजि दोष कुनई मनुराता। काल सुबाऊ कर्म बरियाई, भले प्रकृति सब बस चुकई भलाई। विधाता जब इस प्रकार का विवेक देते हैं, तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त होता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले लोग भी माया के वश में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। सो सुधारी हरिजन जि मिलेहि, दलि दुख दोष विमल जसु देहि। खलउ करई भल पाई सुसंगु, मिटई न मलिन सुबाऊ अभंगु। भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता है। लखि सुवेश जग बंचक जेऊ, वेश प्रताप जय तेऊ। उग्रही अंत न होई निबाऊ, काल ने में जिम रावण राहु। जो ठग है
उन्हें भी अच्छा वेश बनाए देकर वेश के प्रताप से जगत पूजता है। परंतु एक न एक दिन वे चोड़े आ ही जाते हैं। अंत तक उनका कपट नहीं चलता, जैसे कालनेमी रावण और राहु का हाल हुआ। क्यों कुबेशु साधु सन मानु, जिमि जग जामवंत हनुमानु, हानि कुसंग सुसंगति लाऊ, लोकहु वेद विदित सब काऊ। बुरा वेश बनाकर लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है, जैसे जगत में जामवान और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है। यह बात लोक और वेद में है और सभी लोग इसको जानते हैं। गगन चढ़ई रज पवन प्रसंगा, कीचहि मिलई नीज जल संगा, साधु असाधु सदन सुख सारी, सुमरहि राम देई गन गारी। पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है और वही नीचे की ओर बहने वाले जल के संग से कीचड़ में मिल जाती है। साधु के घर में तोता मैना राम राम सुमरते हैं और असाधु के घर में तोता मैना गिन गिन कर गालियां देते हैं। धूम कुसंगति कारखी होई, लीखई पुराणम मंजुमसी सोई, सोई जल अनल अनिल संगाता, होई जद जग जीवन दाता। कुसंग के कारण धुआं कालिक कहलाता है और वही धुआं सुंदर शाही होकर पुराण लिखने के काम में आता है, और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। ग्रह भेषज जल पवन पट, पाई कुजोग सुजोग, होई कुबस्तु सुबस्तु लग जग, लखई सुलक्षण लोग। यानी ग्रह, औषधि, जल, वायु और वस्त्र, ये सब भी कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। चतुर और विचारशील पुरुष ही इस बात को जान पाते हैं। संप्रकाश तम पाख देऊ, नाम भेद विधि कीन, शशि शोषक पोषक समुझी, जग जस अपजस दीन। यानी महीने के दोनों पखवाड़ों में उजियाला और अंधेरा समान ही रहता है, परंतु विधाता ने इनके नाम में भेद कर दिया है। एक का नाम शुक्ल और दूसरे का नाम कृष्ण रख दिया है। एक को चंद्रमा का बढ़ाने वाला और दूसरे को उसका घटाने वाला समझकर जगत ने एक को सूरज सुयश और दूसरे को अपयश दे दिया है। जड़ चेतन जग जीव जत, सकल राममय जानी, बंधु सबके पद कमल, सदा जोई जुग पानी। यानी जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं, सबको राममय जानकर मैं उन सबके चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़कर वंदना करती हूँ। देव दनुज नर नाग खग, प्रेत पितर गंधर्व, बंधव किन्नर रजनिचर, कृपा करूं अब सर्व। देवता, दैत्य, मनुष्य, नाग, पक्षी, प्रेत, पितर, गंधर्व, किन्नर और निशाचर सबका मैं प्रणाम करती हूँ। अब सब मुझ पर कृपा कीजिए। आकर 4,84,00,000 जाति जीव, चल थल नभ बासी, सिय राम मैं सब जग जानी, करो प्रणाम जोरी जुग पानी। यानी 84,00,000 योनियों में 4 प्रकार के स्वेदज, अंडज, उद्विज, जरायुज जीव जल, पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। उन सब में भरे हुए इस संसार जगत को श्री सीतारामय जानकर मैं दोनों हाथ से जोड़कर प्रणाम करती हूँ। जानी कृपा कर की कर मोहू, सब मिली करूँ छाड़ी छल चोहू, निज बुद्धि भल भरोस मोहि नाही, ताते बिनयु करूँ सब पाही। यानी मुझको अपना दास जानकर कृपा की खान आप सब लोग मिलकर छल को छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं आपसे विनती करती हूँ। करन चहूँ रघुपति गुण गाहा, लघुमति मोरी चरित अवगाहा, सूजन एकं अंग उपाओ, मनमति रंक मनोरथ राऊ। मैं श्री रघुनाथ जी के चरण के गुणों का वर्णन करना चाहती हूँ, परंतु मेरी बुद्धि बहुत छोटी है और श्री राम जी का चरित्र अथाह है। इसके लिए मुझे
उपाय का एक भी अंग और कुछ लेश मात्र भी उपाय नहीं सूझता। मेरे मन और बुद्धि कंगाल हैं, परंतु मनोरथ राजा हैं। मति अति नीच ऊंची रुचि आची, चाहिए अमय जग जुरई न छाची। छही सज्जन मोर ठिठाई, सुनही बाल बचन मन लाई। यानी मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाह बड़ी ऊंची है। चाह तो अमृत पाने की है, पर जगत में जुड़ती छाछ भी नहीं है। सज्जन मेरी ढिठाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल वचनों को मन लगाकर प्रेम पूर्वक सुनेंगे। जो बालक कह तो तरी बाता, सुनई मुदित मन पितु अरु माता। हस हही कुटिल कुबिचारी, जे पर दूषण भूषण धारी। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है तो उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरों के दोषों को ही भूषण रूप से धारण किए रहते हैं, यानी उन्हें पराये दोष ही प्यारे लगते हैं, वो हंसेंगे। निज का बीत कही लाग ननी का, सरस हो अथवा अति फीका। जे पर नीति सुनत हर शाही, ते बर पुरुष बहुत जग नाही। रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता किसे अच्छी नहीं लगती, परंतु जो दूसरों की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत ज्यादा नहीं है। जग बहु नर सरिसम भाई, जे निज बाड़ी बढ़ई पल जल पाई। सज्जन सुकृत सिंधु सम कोई, देखी पूर्वी तू बाढ़ई जोई। हे भाई, जगत में तालाबों नदियों के समान मनुष्य ही अधिक हैं, जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपनी ही उन्नति से प्रसन्न होते हैं। समुद्र सा तो कोई एक विरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर उमड़ पड़ता है। भाग छोट अभिलाषु, बढ़कर एक विश्वास। पे ही सुन सुख सुनि सुजन, सब खल करई उपहास। मेरा भाग्य बहुत छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसका सुनकर सज्जन सभी सुख पाएंगे और दुष्ट हंसी उड़ाएंगे। खल परिहास होई हित मोरा, काक कहीं करल कंठ कठोरा। हसही बकदातुर चात कहीं, हसही मिल मलिन खल बिमल बत कहीं। किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठवाणी कोयल को कौवे से तो कठोर ही कहा करते हैं, जैसे बगुले हंस को और मेंढक पपीहे को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी को हंसते हैं। कभी रसिक न राम पद नेहू, तिनय कै सुखद रास रस हयु। भाषा भनिति भोरी मति मोरी, हंसबे जोग हंस नहीं खोरी। यानी जो न कविता के रसिक हैं, जन और न जिनका श्री राम जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए भी यह कविता सुखद हास्य रस का काम देगी। प्रथम तो यह भाषा की रचना है, दूसरे मेरी बुद्धि भोली है, इससे यह हंसने के योग्य ही है। हंसने में उनमें कोई दोष नहीं है। प्रभु पद प्रीति न समुझ किनी के, तिनई कथा सुनि लागई फीकी। हरिहर पद रति मति न कुतर की, तिनई कहूँ मधु कथा सरघुबर की। जिन्हें न प्रभु के चरणों में प्रेम है और न अच्छी समझ ही है, उनको ये कथा सुनने में फीकी लगेगी। और जिनकी श्री हरि भगवान विष्णु और श्री हर भगवान शिव जी के चरणों में प्रीति है, और जिनकी बुद्धि कुतर्क करने वाली नहीं है, जो श्री हर के पद की या ऊंच नीचे की कल्पना नहीं करते, उन्हें श्री रघुनाथ जी की ये कथा मीठी लगेगी। राम भक्ति भूषित जिय जाने, सुनहि सुजन सराहि सुबानी। कभी न हो नहीं बचन प्रभीनु, सकल कला सब विद्याहीनु। यानी सज्जन गण इस कथा को अपने जी में श्री राम जी की भक्ति से भूषित जानकर सुंदर वाणी से सराहना करते हुए सुनेंगे। मैं न कवि हूँ, न वाक्य रचना में ही कुशल हूँ, मैं तो सब कलाओं और सब विद्याओं से रहित हूँ। आखर अर्थ अलंकृति नाना, छंद प्रबंध अनेक विधाना। भाव भेद रस भेद अपारा, कवित दोष गुण विविध प्रकारा। नाना प्रकार के अक्षर, अर्थ और अलंकार, अनेक प्रकार की छंद रचना
भावों और रसों के अपार भेद और कविता की भांति भांति के गुण दोष होते हैं। कवित विवेक एक नहीं मोरे, सत्य कहूँ लिखी कागद कोरे। इनमें से काव्य संबंधी एक भी बात का ज्ञान मुझ में नहीं है। यह मैं कोरे कागज पर लिखकर शपथ पूर्वक सत्य सत्य कहती हूँ। बनीति मोरी सब गुण रहित, विश्व विदित गुण एक। सो विचारी सुनहि सुमति, जिनके विमल विवेक। मेरी रचना सब गुणों से रहित है, इसमें बस जगत प्रसिद्धि एक गुण है। उसे विचार कर अच्छी बुद्धि वाले पुरुष जिनके निर्मल ज्ञान है उन इसको सुनेंगे। एहि मह रघुपति नाम उदारा, अति पावन पुराण शुचि सारा। मंगल भवन अमंगल हारी, उमा सहित जहि जप त्रिपुरारी। इसमें श्री रघुनाथ जी का उदार नाम है जो अत्यंत पवित्र है, वेद पुराणों का सार है, कल्याण का भवन है और अमंगलों को हरने वाले हैं। इस जिसे पार्वती जी सहित भगवान शिव जी सदा जपा करते हैं। बनीति विचित्र सुकबी कृत जो, राम नाम बिनु सो इन हो सो। विदुबदनी सब भांति संवारी, सोहन बसन बिना बर नारी। जो अच्छे कवि के द्वारा रची गई बड़ी अनूठी कविता है, वह भी राम नाम के बिना शोभा नहीं पाती। जैसे चंद्रमा के समान मुख वाली सुंदर स्त्री सब प्रकार से सुसज्जित होने पर भी वस्त्र के बिना शोभा नहीं देती। सब गुण रहती कुकबी कृत बानी, राम नाम जस अंकित जानी। सद सादर कहीं सुनहि बहुतारी, बुधतारी मधुकर सरस संत गुण ग्राही। इसके विपरीत कुकवि की रची हुई सब गुणों से रहित कविताओं को भी राम के नाम और यश से अंकित जानकर बुद्धिमान लोग आदर पूर्वक कहते और सुनते हैं, क्योंकि संतजन भंवरे के भांति गुणाही को ग्रहण करने वाले होते हैं। यद्यपि कवित रस एक नाही, राम प्रताप प्रकट एहि माही। सोई भरोस मोर मन भावा, आवा के न सुसंग बड़पनु पावा। यद्यपि मेरी इस रचना में कविता का एक भी रस नहीं है, तथापि श्री राम जी का प्रताप संग प्रकट है और मेरे मन में यही एक भरोसा है, भले संग से भला किसने बड़प्पन नहीं पाया है। दुमऊ तजई सहज करियाई, अगरू पसंग सुगंध बसाई। बनिति बदेसु बसतु भली बार बरनी, राम कथा जग मंगल करनी। धुआं भी अगर के संग से सुगंधित होकर अपने स्वाभाविक कड़वेपन को छोड़ देता है। मेरी कविता अवश्य भद्दी है, परंतु इसमें जगत का कल्याण करने वाली राम कथा रूपी उत्तम वस्तु का वर्णन किया गया है, इससे यह भी अच्छी ही समझी जाएगी। बोलो सियावर रामचंद्र जी की जय, पवन सुत हनुमान जी की जय। मंगल करनी कलमल हरनी, तुलसी कथा रघुनाथ की। कति कूर कविता सरित की, जो सरित पावन ना पाथ की। प्रभु सुजस संगति भनीति भली होई, सुजन बन भावनी। भव अंग भूति मसान की, सुमृत सुहावनी पावनी। तुलसीदास जी कहते हैं कि श्री रघुनाथ जी की कथा कल्याण करने वाली और कलयुग के पापों को हरने वाली है। मेरी इस भद्दी कविता रूपी नदी की चाल पवित्र जल वाली नदी गंगा जी की चाल की भांति टेढ़ी है। प्रभु श्री रघुनाथ जी के सुंदर यश के संग से यह कविता सुंदर और सज्जनों के मन को भाने वाली हो जाएगी। शमशान की अपवित्र राख भी श्री महादेव जी के अंग के संग से सुहावनी लगती है और स्मरण करते ही पवित्र करने वाली होती है। प्रिय लागहि अति सबई मम, भनिति राम जस संग। दारु विचारु की करई, को बंदे मलय प्रसंग। यानी श्री राम जी के यश से के संग से मेरी कविता सभी को अत्यंत प्रिय लगेगी, जैसे मलय पर्वत के संग से चंदन बनकर वंदनीय हो जाता है। फिर क्या कोई काठ की का विचार करता है। श्याम सुरभि पय बिसद अति, गुणत करई सब पान। गिरा ग्राम सिया राम जस, गावई सुनई सुजान।
यानी श्यामा गो काली होने पर भी उसका दूध उज्जवल होता है और बहुत गुणकारी होता है, यही समझकर सब लोग उसे पीते हैं। इसी तरह गंवार भाषा होने पर भी श्री राम सीता जी के यश को बुद्धिमान लोग बड़े चाव से गाते और सुनते हैं। बोलो सियावर रामचंद्र जी की जय, पवन सुत हनुमान जी की जय। जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।